हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल आशवी। आज हम लोग दिवाली का तैयारी कर रहे हैं और लाइट वगैरह रिपेयरिंग करा रहे हैं और लग रहा है कि अब दीपावली आ गया है। तो देखिए आज के ब्लॉग में हम लोग अपनी लाइट्स कैसे रिपेयर करते हैं और उसको लगाने का भी कोशिश करेंगे आज। ओके, तो बने रहिए ब्लॉग में।